हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको बताऊंगा एक्टिवा का जो गेयर बॉक्स है वो कैसे फिट करते हैं। तो आज वो हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपने जिसमें हमारा व्हील लगता है वो वाली शावट आपने इस तरीके से यहाँ पे लगा लेना है। और ये वाली जो शावट है हमारी ये तो फिक्स ही रहती है, इसको खोलने की ज़रूरत नहीं है हमें। और उसके बाद आपने ये वाली जो शाफ्ट होती है हमारी छोटी वाली, इसको इस तरीके से लगा लेना है आपने। और ये उसके बाद ये वाला जो हमारा गेयर है उसके बाद ये लग जाएगा इस तरीके से। ये हमारा जो गेयर बॉक्स है आप देख सकते हो ये फिट हो चुका है। ये बहुत ही ज़्यादा इजी है, इसमें कुछ खास नहीं है, तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, ये आप कर सकते हो इस तरीके से। उसके बाद हमने इसका जो जैन होता है वो लगा देना है इस तरीके से। उसके बाद हमने इसका कवर लगा देना है। कवर लगाने के बाद हमने दूसरी तरफ को इस तरफ पलटा देना है। इसके बाद हमने इसके बोल्ट जो है सारे वो कर देने हैं। आप देख सकते हो इसमें जो हमारे 3 बोल्ट होते हैं वो बड़े साइज़ के होते हैं और ये 4 जो होते हैं वो छोटे साइज़ के होते हैं। तो आपने जो हमारे छोटे साइज़ के होते हैं वो यहाँ पे एक लगता है और एक यहाँ पे और एक यहाँ पे लगता है, और जो चौथा है हमारा वो इस जगह पे लगता है। ये वाली जो चीज़ है इसमें हमने बड़े वाले बोल्ट को लगाना है और यहाँ पे एक बड़ा लगाना है और यहाँ पे इस तरीके से आपने बोल्ट को लगा देना है। इसको आपने अच्छी तरीके से इसको टाइट कर देना है। आपने सारे ही बोल्ट को अच्छी तरीके से टाइट कर देना है। बोल्ट को फुल टाइट कर देना है ताकि लीकिंग वगैरह की प्रॉब्लम ना आए हमें। ये हमारे जो सारे बोल्ट है वो टाइट हो चुके हैं। इसके बाद जो हमारा यहाँ से हमारा जो गियर ऑयल है वो यहाँ से निकलता है और यहाँ से डलता है। तो आपने इसका 12 नंबर का जो बोल्ट है उसको खोल लेना है। आपने बोल्ट को खोल लेना है। उसके बाद ये मैं गियर ऑयल लेके आया हूँ, कैस्ट्रॉल का गियर ऑयल है। उसके बाद हमने इस कीप को इस तरीके से काट के इसमें गियर ऑयल डाल देना है। उसके बाद हमने गियर ऑयल का जो बोल्ट है उसको कस देना है अच्छी तरीके से। ये हमारा जो गियर बॉक्स है वो अच्छी तरीके से फिट हो चुका है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही वीडियो और देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।